बेटा साल बदलेगा, तारीख बदलेगी और कैलेंडर बदलेगा। कि बेटा साल बदलेगा, तारीख बदलेगी और कैलेंडर बदलेगा, पर हम नहीं बदलेंगे। और भोंसड़ी के कोई वहम हो तो उलझ लियो 22 में भी, माँ कसम फाड़ेंगे पुराने अंदाज में ही। देसी बालक है मैडम, हम तूफानों से घबराते नहीं टकराते हैं। कि देसी बालक है मैडम, हम तूफानों से घबराते नहीं टकराते हैं। और 2022 में रुतबा यूं ही बरकरार रहेगा, चाहे कर्म करना पड़े या कांड। Okay, let's go.